बादाम को क्या करेंगे, फेंकेंगे हम?
गुड आफ्टरनून ऑल. गुड आफ्टरनून सर. गुड आफ्टरनून सर. गुड आफ्टरनून सर. So in the last part, we discussed about that position vector and displacement vector. So in the next part, I will discuss about a term which is nothing but a resolution of a vector in space. So if you are having any doubt related to any previous topics, previous part, like in the last part, we discussed about that displacement vector, right? So if a particle is moving from point A to point B, and point A ka coordinates the x1, y1, and z1, and coordinates of point B are nothing but x2, y2, and z2. So if a particle is moving from A to B, so we can write this is representing its displacement vector. That is represented by S vector. And we discuss how to find out this displacement vector. If you'd like to find out this displacement vector, we'll go for R B vector minus R A vector, right? Yes. So if you're considering a vector in this direction, which is representing the position of A, that is known as R A vector, and a vector which is representing the position of B is known as nothing but R B vector. Other question mein pucha hai, what is displacement vector from A to B? So we can write as A B vector is nothing but R B vector minus R A vector. So for the calculation of RB vector minus RA vector, we need to go for x2 minus x1 into i cap plus y2 minus y1 along j cap plus z2 minus z1 along k cap. That will get the value of displacement vector. And if we need displacement vector ka magnitude, chahiye, then we'll go for under root of x component ka square plus y component ka square plus z component ka square, like that, right? Now on the next part, we'll discuss about a term known as something but direction cosines, and what about the applications of this. Okay. Surrounding direction cosine. Okay. So direction cosine of a given vector means, assume that we are having a vector, and that vector is making some angle alpha, beta, and gamma with respect to x, y, and z axis respectively. Okay. So if you are just considering a situation that this is representing our x axis, and this is our y axis, and take it as this is representing our z axis.
Okay. So there is a vector which is along this direction, let's say this direction, is making an angle alpha with respect to x-axis and beta with respect to y-axis and gamma with respect to z-axis. Okay. So we can find out what about the component of this vector. Let's say this vector is represented by A vector. So we can find out what about the component of this A vector along x-axis. So bolo, A vector ka component along x-axis. Kya aega? B cos alpha. A vector. So kya aega? A cos alpha. Like that, we can find out what about the component of B vector along y-axis, the component of A vector along y-axis. So y pe iska component kya aega? A cos beta. So we can write this is equal to A cos beta. Like that, if this vector is making a three dimension mein hai, two dimension mein nahi hai, okay? So if this vector A is making an angle alpha with respect to z-axis, so what is component of A vector along z-axis? A cos gamma. Got it? So cos alpha, cos beta and cos gamma are the components of this vector along x, y and z axis respectively. So we can represent this vector. A vector ko hum log aisa likh sakta hai. A vector ka x axis ka component ho gaya, that is A cos alpha. So we can write this A cos alpha along x axis. Matlab A cos alpha I cap. And component of A along y axis is nothing but A cos beta. That is A cos beta along y axis. And component of A along z axis, that we can take as A cos gamma along z axis. So we can write this A cos alpha, A cos beta. अगर आप म्यूट नहीं कर सकते तो बैकग्राउंड नॉइज है तो म्यूट करो वरना मीटिंग से आप बाहर निकालेगा आपको. ठीक है. तो ये कॉस अल्फा, ए कॉस बीटा एंड ए कॉस गामा आर द कंपोनेंट्स ऑफ दिस वेक्टर अलोंग एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस एंड जेड एक्सिस रेस्पेक्टिवली. तो ये जो कॉस अल्फा, कॉस बीटा एंड कॉस गामा आर कॉल्ड डायरेक्शन कोसाइन. ओके, सो दिस टर्म लाइक कॉस अल्फा, कॉस बीटा एंड कॉस गामा आर नोन एज नथिंग बट डायरेक्शन कोसाइन. I'll explain once again. Eight minutes. सो हम लोग इसको थ्री डायमेंशन में कंसिडर करना है. ठीक है, टू डायमेंशन में नहीं है. तो आप ऐसा एक क्यूब जैसा मान लो. सो वी कैन जस्ट कंसिडर दैट द कंपोनेंट, और यू कैन जस्ट फर्स्ट फाइंड आउट एक्स वाई एंड जेड एक्सिस. तो इसको हमने एक्स एक्सिस कंसिडर किया है. तो ये हो जाएगा हमारा वाई एक्सिस और ये हो जाएगा हमारा जेड एक्सिस. ये समझ में आया, एक्स वाई जेड एक्सिस. ओके,
नाउ हमारा जो वेक्टर है वो एक्स वाई प्लेन में नहीं है, ओके, वो थ्री डायमेंशन में है, मतलब वो एक्स एक्स में भी उसका कंपोनेंट है, वाई में भी उसका कंपोनेंट है, जेड में भी कंपोनेंट है. तो मान लो हमारा जो ए वेक्टर है वो ऐसा है, ठीक है. तो आप अगर कोई भी रूम में बैठ रहा होगा तब ऐसा मान लो हमारा जो वेक्टर है वो रूम का एक कॉर्नर से दूसरा जो ऊपर वाला जो कॉर्नर है उसका वो डायरेक्शन में, अगर सेम प्लेन में नहीं है, अपोजिट कॉर्नर, मतलब डायगोनल जैसा कनेक्ट कर रहा है, ऐसा है, ठीक है. तो ये जो वेक्टर है, दिस वेक्टर इफ इट इज मेकिंग एन एंगल अल्फा विथ रिस्पेक्ट टू एक्स एक्सिस एंड बीटा विथ रिस्पेक्ट टू दिस वाई एक्सिस एंड गामा विथ रिस्पेक्ट टू जेड एक्सिस. इस समय में व्हाट इज अल्फा बीटा एंड गामा. So we can find out what about the component of this vector along x-axis. X-axis ka direction mein component kya milega? A vector ka magnitude hai and it is making an angle alpha with respect to x-axis. So ye component kya rahega? A cos alpha ho gaya. Like that we can find out component along y-axis. That is going to be nothing but A cos beta ho gaya. And component along z-axis can be written as nothing but A cos gamma. तो हमने इसको आई जे के का फॉर्म में लिख सकता है ए वेक्टर को. सो यू कैन राइट बाय यूजिंग दैट आई जे के कंपोनेंट. दिस ए वेक्टर कैन बी रिटन एज अ वेक्टर ऑफ मैग्नीट्यूड ए कॉस अल्फा अलोंग एक्स एक्सिस. देयर इज ए कॉस अल्फा आई कैप एंड ए कॉस बीटा अलोंग जी कैप एंड ए कॉस गामा अलोंग की कैप. ये समझ में आया? सो यू कैन राइट this cos alpha, cos beta and cos gamma are known as direction cosines. So hum log isko aise likhte hain, if a vector a in space is makes an angle alpha, beta and gamma with three rectangular axes, then cos alpha, cos beta and cos gamma are called direction cosines. Apko agar direction cosines pata hai to vector ko aap likh sakte hain a cos alpha I cap plus a cos beta j cap plus a cos gamma k cap. That is our resultant vector. Is mai main Yes, sir. So just write down this one. From the heading, direction cosine. From the heading, direction cosine. Direction cosine. Then you can just draw this diagram. Answer. Yeah. Then you can write just knots. If a vector a vector in space makes an angle alpha, beta, and gamma, and z axis respectively, then cos alpha, cos beta, and cos gamma are called direction cosines. Are called direction cosines. Answer. Okay. Okay. No, sir, no. Look.
हाँ सर हो गया सर. ओके सभी देखते हैं हम लोग ये डायरेक्शन कोसाइन यूज करके क्या कर सकता है. सो वंस अगेन जस्ट रिमेंबर दैट सपोज इफ यू आर हैविंग अ वेक्टर लेट्स से ए वेक्टर एंड इसका एक कंपोनेंट हम लोग कर रहे हैं एक्स एक्सिस में और एक कंपोनेंट वाई एक्सिस में और एक कंपोनेंट जेड एक्सिस पे. सो वी आर गेटिंग द कंपोनेंट ऑफ दिस लेट्स से कंपोनेंट ऑफ ए अलोंग एक्स एक्सिस अगर एक्स है और कंपोनेंट ऑफ ए अलोंग वाई एक्सिस अगर वाई है और कंपोनेंट ऑफ ए अलोंग जेड एक्सिस अगर जेड है. तो हम लोग इसको ऐसा रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं ए वेक्टर इज इक्वल टू नथिंग बट एक्स आई कैप प्लस वाई जी कैप प्लस जेड की कैप. बट अगर आप डायरेक्शन कोसाइन यूज करके लिख रहा है इफ इट इज मेक एन एंगल अल्फा सो हम लोग ए वेक्टर को ऐसा लिखते हैं दिस इज इक्वल टू ए कॉस अल्फा आई कैप प्लस ए कॉस बीटा अलोंग जी कैप प्लस ए कॉस गामा अलोंग के कैप. तो वी कैन राइट दिस कॉस अल्फा का जो वैल्यू है कॉस अल्फा का वैल्यू रहेगा का वेक्टर का एक्स कंपोनेंट डिवाइडेड बाय ए बिकॉज वी कैन से दैट दिस ए कॉस अल्फा इज इक्वल टू नथिंग बट एक्स एंड ए कॉस बीटा इज वाई ए कॉस गामा इज जेड लाइक दैट. तो वी कैन राइट दिस कॉस अल्फा इज इक्वल टू एक्स डिवाइडेड बाय ए लाइक दैट. इफ यू आर गोइंग फॉर कॉस बीटा तो cos beta का वैल्यू क्या आएगा इसका y कंपोनेंट डिवाइडेड बाय a आएगा एंड cos gamma का वैल्यू क्या आएगा z डिवाइडेड बाय a आएगा. तो cos alpha is अगर आपको कंपोनेंट दिया है और alpha पूछा है तो दो तरीके से पूछा है. एक तो आपको पूरा वेक्टर का मैपिंग टू दिया है आपको उसका x कंपोनेंट चाहिए दे विल गो फॉर a cos alpha. उल्टा उसका x कंपोनेंट दिया है पूरा वेक्टर का मैपिंग टू दिया है a अगर एंगल सी है तो वी विल गो फॉर cos alpha व्हिच इज x डिवाइडेड बाय a cos beta y बाय a cos gamma z बाय a लाइक दैट. ऑलराइट सर ये ऊपर वाले डायग्राम में एक और रिलेशन है a cos alpha सर ये ऊपर वाले डायग्राम में बीटा गामा एंगल ड्रा करके बताओ ना सर. ये है बीटा और ये होता है गामा एग्जैक्टली मतलब ड्रा नहीं कर सकता रिलेशन बिटवीन दिस कॉस अल्फा कॉस बीटा एंड कॉस गामा. नाउ मतलब इफ आई एम जस्ट स्क्वायरिंग एंड एडिंग द डायरेक्शन कोसाइंस दैट मींस कॉस स्क्वायर अल्फा प्लस कॉस स्क्वायर बीटा प्लस ओके आई थिंक कुछ नेटवर्क इश्यूज होगा. तो कॉस स्क्वायर अल्फा प्लस कॉस स्क्वायर बीटा प्लस कॉस स्क्वायर गामा कर रहा है तो व्हाट विल बी द आंसर. तो कॉस स्क्वायर अल्फा मींस क्या हो गया एक्स स्क्वायर डिवाइडेड बाय ए स्क्वायर हो गया प्लस वाई स्क्वायर बाय ए स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस जेड स्क्वायर होगा अभी देखो हमारा मेन वेक्टर क्या था एक्स वाई प्लस वाई जे प्लस जेड के था. Yes, अगर मैंने इसका मैग्नीट्यूड निकाल रहा है तो क्या रहेगा इट इज अंडर रूट ऑफ एक्स कंपोनेंट का स्क्वायर प्लस वाई कंपोनेंट का स्क्वायर प्लस जेड कंपोनेंट का स्क्वायर. तो बैकग्राउंड में कुछ डिस्टरबेंस इज कमिंग इसको बंद करो. आप लोगों का बैकग्राउंड में नॉइस आ रहे करके आपको पता है शायद को बंद कर दो उसको बंद करो आपका और ऑडियो को बंद कर ठीक है सर. योर वॉइस इज क्रैकिंग तो आप इधर देख सकते हैं देयर इज एन ऑप्शन. यस सर. ओके देयर इज एन ऑप्शन रिमूव रिमूव दिस पार्टिसिपेंट वो उसको रिमूव कर सकता है इधर से. तो आपको अगर रिमूव करेगा तो फिर ये लेक्चर अटेंड नहीं कर सकता है.
सो वी कैन राइट तो ये जो a का वैल्यू का रूट स्क्वायर प्लस y स्क्वायर प्लस z स्क्वायर होता है सो राइट द वैल्यू ऑफ a स्क्वायर मींस नथिंग बट x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर z स्क्वायर ही होगा तो x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर प्लस z स्क्वायर विल गिव द वैल्यू ऑफ a स्क्वायर तो a स्क्वायर डिवाइडेड बाय a स्क्वायर दैट विल बी इक्वल टू 1 सो इफ यू आर स्क्वायरिंग एंड एडिंग दिस डायरेक्शन कोसाइन देन यू विल गेट द रिजल्ट एज नथिंग बट 1 ओके तो यू कैन राइट दिस वन आल्सो I will go write down if a vector is equal to x I cap plus y j cap plus z k cap or if a vector is a cos alpha k plus a cos j plus a cos gamma k cap. Sir, actually your voice is cracking. Yes, sir. Sir, how is x square plus y square plus z is equal to a square? Suppose if you are having a vector, उसको representation किया है a vector is equal to x I cap plus y j cap plus z k cap. Understood. तो वो vector का magnitude क्या होता है? Root of x component का square plus y component का square plus z component का square. इसको square कर दिया. तो इसको equal to x square plus y square plus z square. वॉइस में कुछ प्रॉब्लम हो सकता है बिकॉज इधर कुछ पार का इश्यूज आ रहा है तो मैंने मोबाइल का जो नेटवर्क यूज कर रहा है इसलिए हो सकता है क्या बेटा a square upon a square सर आया कैसे आपको एक और बार बोलो सर वो पूछ रहा है आपको a square upon a square कैसे आया सर वो बोल रहा है a square upon a square कैसे आया x square plus y square plus z square square बेटा ओके सर पार्ट अगर आपको a वेक्टर का x i के के प्लस z के कैप है वेक्टर का मैग्नीट्यूड है एंड ऑफ x प्लस y स्क्वायर प्लस z स्क्वायर अभी दोनों साइड में कर दिए फिर x स्क्वायर प्लस z तब ने इंट्रोडक्स स्क्वायर प्लस y स्क्वायर प्लस z स्क्वायर हेलो सर योर वॉइस इज क्रैकिंग हेलो सर लेक्चर से ही चले गए ने बोला ना कनेक्शन इशू दैट्स व्हाई हाँ हाय सर लिख दिया यस सर लिख दिया यस सर यस सर यस सर ओके तो जस्ट रिमेंबर दिस रिलेशन विद रिस्पेक्ट टू दिस डायरेक्शन कोसाइन अबाउट कॉस अल्फा कॉस बीटा एंड कॉस गामा एंड इफ यू आर स्क्वायरिंग एंड एडिंग डायरेक्शन कोसाइन देन योर द रिजल्ट विल बी इक्वल टू नथिंग बट 1 सर बोलो बेटा सर अगर कॉस के जगह मतलब साइन लिखा या फिर टेन लिखा तो वैल्यू सेम रहेगा मतलब आंसर सेम आएगा नहीं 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 ओनली फॉर कॉस ओके नाउ डिस्कस अबाउट द नेक्स्ट पार्ट व्हिच इज नथिंग बट प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर्स अभी हमने डिस्कस किया था जस्ट हाउ टू ऐड टू वेक्टर्स एंड हाउ टू सबट्रैक्ट वेक्टर्स नाउ डिस्कस अबाउट हाउ टू मल्टीप्लाई टू वेक्टर्स सो यू कैन राइट द हेडिंग प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स adding product of vectors the product of vector mein hum log aisa do product hai usko depends upon humko jo result milega
So if you are multiplying a scalar quantity with a scalar quantity, result क्या मिलेगा? Scalar मिलेगा कि scalar quantity? तुमको एक scalar quantity मिलेगा, okay? Scalar और scalar multiply करें तो. Now if you are multiplying a vector quantity with a scalar quantity, तो क्या मिलेगा? Vector मिलेगा. Vector quantity मिलेगा, ठीक है? And if you are multiplying a vector quantity with a vector quantity, तो क्या मिलेगा? Vector. वो एक वेक्टर भी मिल सकता है और स्केलर भी मिल सकता है, स्केलर क्वांटिटी मिलेगा, समटाइम्स हमको एक वेक्टर क्वांटिटी मिलेगा, ठीक है? एज एन एग्जांपल, सपोज हमने वर्क फाइंड आउट कर रहा है, ठीक है? वर्क क्या होता है? वर्क इज अ प्रोडक्ट ऑफ फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, दे एक्चुअली फोर्स वेक्टर इनटू डिस्प्लेसमेंट वेक्टर, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर होता है, ओके? तो ओवर हियर फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट है, तो फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है, डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो वर्क डन वेक्टर है कि स्केलर है? स्केलर है. तो हियर हमको एक जो रिजल्ट मिला है वो स्केलर है. नाउ इन सम सिचुएशन लाइक इफ यू आर फाइंडिंग आउट द वैल्यू ऑफ टॉर्क, सबको अगर पता नहीं है टॉर्क क्या है तो आगे मतलब पढ़ेगा आप लोग. टॉर्क इज अ प्रोडक्ट ऑफ दिस फोर्स वेक्टर एंड इट्स पोजीशन वेक्टर, मान लो आर फ्रॉम द एक्सियल पोजीशन. हां, तो ओवर हियर अगर हमने इसका प्रोडक्ट मतलब प्रोडक्ट करेगा तो ए भी एक वेक्टर है, ए भी वेक्टर है एंड रिजल्ट एंड भी वेक्टर है, तो वेक्टर वेक्टर ऐड मल्टीप्लाई करके वेक्टर भी मिल सकता है और स्केलर भी मिल सकता है. तो डिपेंड्स अपॉन दैट प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर इज डिवाइडेड इनटू टू कैटेगरी, वन इज नोन एज अ स्केलर प्रोडक्ट और डॉट प्रोडक्ट, अनदर वन इज नोन एज वेक्टर प्रोडक्ट और क्रॉस प्रोडक्ट. ओके, तो फर्स्ट वी विल डिस्कस इन डिटेल अबाउट स्केलर प्रोडक्ट. स्केलर प्रोडक्ट का मतलब है जो रिजल्टेंट है हम लोग को एक स्केलर वैल्यू मिलने वाला है, ठीक है? So we'll discuss about scalar product or dot product. What is the other name? Hello, sir. Hello, sir. वापस सर ए वेक्टर और स्क्रीन दिख रहा है? यस सर. यस सो ए वेक्टर डॉट बी वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड रहेगा दैट विल बी इक्वल टू ए बी कॉस थीटा, एंड हमने स्केलर प्रोडक्ट कर रहा तो कुछ डायरेक्शन नहीं है. ओके, सो ओवर हियर ए रिप्रेजेंट्स द मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर, बी इज द मैग्नीट्यूड ऑफ बी वेक्टर, एंड थीटा इज द एंगल बिटवीन ए वेक्टर. इसमें जो थीटा है दैट इज एंगल बिटवीन, दैट इज एंगल बिटवीन ए वेक्टर एंड बी वेक्टर. हम देखते हैं हमने इसको ए बी कॉस थीटा क्यों लिखा है, व्हाई वी आर राइटिंग ए बी कॉस थीटा ओवर हियर, इसका मीनिंग क्या है. सो अज्यूम दैट वी आर हैविंग अ
vector, let's say A vector, and another vector, take it as B vector. An angle between A vector and B vector is nothing but theta. So over here, if I am finding out what about the component of B vector along the direction of A vector. So bolo, what is component of B vector along the direction of A vector? What is component of B vector along the direction of A vector? The cos theta, no? B cos theta hoga. Haan, B cos theta. Right? So actually, scalar product का मीनिंग है इट इज समथिंग बट वन वेक्टर आप कोई भी एक वेक्टर ले सकता है कैन टेक ए वेक्टर और बी वेक्टर ठीक है तो इफ आई एम टेकिंग ए वेक्टर तो वन वेक्टर इनटू कंपोनेंट ऑफ अदर वेक्टर अलोंग द डायरेक्शन ऑफ ए वेक्टर और अलोंग द डायरेक्शन ऑफ दिस वेक्टर तो बी का कंपोनेंट ए का डायरेक्शन में क्या मिलेगा बी कॉस थीटा मिलेगा तो इसका प्रोडक्ट है इसको बोलते हैं कि डॉट प्रोडक्ट सो डॉट प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स इज इक्वल टू द प्रोडक्ट ऑफ मैग्नीट्यूड ऑफ वन वेक्टर and the magnitude of component of other vector in the direction of post vector theek hai to aur aap aisa bhi le sakta hai agar maan lo humne a vector nahi liya hai maan lo b vector liya hai isme b vector your voice is cracking again can you repeat again your voice is cracking okay. yes sir so this a vector vector we can take this vector ne vector ko liya then a vector ka direction mein b ka jo component hai which is b cos theta we can write one vector is a into component of b along the direction of a which is nothing but b cos theta so we can write scalar product of two vectors is equal to the product of magnitude of one vector and the magnitude of component of other vector in the direction of first vector तो एक वेक्टर लेना है और दूसरा वेक्टर का वो डायरेक्शन में कंपोनेंट फाइंड आउट करना सेम थिंग अगर मान लो हमने बी वेक्टर लिया है तो दिस इज बी वेक्टर इनटू कंपोनेंट ऑफ ए वेक्टर अलोंग द डायरेक्शन ऑफ बी वेक्टर व्हिच इज ए कॉस थीटा सो वी कैन राइट ए बी सेम है मतलब बी इनटू ए इनटू कॉस थीटा या ए इनटू बी इनटू कॉस थीटा व्हिच इज सेम बट जस्ट रिमेंबर व्हाट इज द फिजिकल मीनिंग ऑफ दैट व्हाट डू यू मीन बाय ए वेक्टर डॉट b वेक्टर सर ये सेकंड वाला भी डॉट प्रोडक्ट है हां डॉट प्रोडक्ट है मतलब कोई भी एक वेक्टर ले लो दूसरा वेक्टर को वो डायरेक्शन में कंपोनेंट ले लो बस ए लिया तो कैन यू एक्सप्लेन अगेन डॉट प्रोडक्ट या लाइक हमने इसको cos थीटा क्यों लेता है लाइक अगर आप वर्क डन का एग्जांपल ले रहे हो अज्यूम दैट वी आर हैविंग एन ऑब्जेक्ट एंड उसको हमने एस का डिस्प्लेसमेंट किया है एंड फोर्स एक्सर्ट किया था ए डायरेक्शन तो वर्क का डेफिनेशन है वर्क इज डिफाइंड एज द प्रोडक्ट ऑफ फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट अलोंग द डायरेक्शन ऑफ फोर्स फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट नहीं फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट अलोंग द डायरेक्शन ऑफ फोर्स तो हमको क्या चाहिए कंपोनेंट ऑफ डिस्प्लेसमेंट अलोंग द डायरेक्शन ऑफ फोर्स चाहिए तो वी कैन राइट ओवर हियर एस का f f का डायरेक्शन में कंपोनेंट वो क्या मिलेगा s cos थीटा मिलेगा राइट सो वी कैन राइट ओवर वर्क डन विल बी इक्वल टू फोर्स इनटू इनटू s cos थीटा डिस्प्लेसमेंट अलोंग द डायरेक्शन ऑफ s cos थीटा cos थीटा करेक्ट तो जस्ट राइट ऑन दिस वन फर्स्ट राउंड स्केलर प्रोडक्ट और डॉट प्रोडक्ट स्केलर प्रोडक्ट और डॉट प्रोडक्ट के अंदर अगेन राइट scalar product of two vectors scalar product of two vectors a vector and b vector is two vectors a vector and b vector is c is equal to nothing but a vector dot b vector or you can write this is equal to a b cos theta to sir agar ye b dot product of a hota to uska answer b a cos theta aata na wo bhi same hai same hai same hai same hai b into a into cos theta or a into b into cos theta both are same okay tab chahiye to bhi likh do a dot b और b dot a are same
बिकॉज़ वो मैग्नीट्यूड है कुछ डायरेक्शन तो है नहीं है एंड थीटा सेम है सब सेम है तो दिस ए डॉट बी का वैल्यू और बी डॉट ए का वैल्यू सेम ही रहता है और ये रिकंडक्ट वेयर थीटा इज द एंकल बिटवीन ए वेक्टर एंड बी वेक्टर सर थीटा इज एंकल बिटवीन ए वेक्टर एंड बी वेक्टर Now we can write its physical meaning kya hai. Suppose if you are having a vector, take it as A vector and another vector is B theta. So we can component of B vector along the direction of A vector. It is nothing but A B cos theta. So actually this A vector dot B vector represents the product of magnitude of one of the vector into component of other in the direction of first vector. That's A into B into cos theta. हो गया लिख दिया यस सर नाउ वी कैन ऑब्जर्व दिस स्केलर प्रोडक्ट ऑफ यूनिट वेक्टर्स ठीक है मतलब अगर मैंने आई कैप डॉट आई कैप कर रहा तो बोलो क्या मिलेगा आंसर आई कैप आई स्क्वायर नो ए डॉट बी देखो बेटा वन या A vector dot B vector is equal to A into B into cos theta. Same method से कर दो. I cap dot I cap. तो एक का जगह पे क्या लिखना है? First vector का magnitude. मतलब I cap का magnitude. No. I cap का magnitude. I cap का magnitude कितना है? A. One. I cap J cap K cap. One है. है ना? I cap, J cap, K cap, etc. are unit vectors, right? Yes, so I cap का magnitude क्या होगा? So, one होगा. And one into I cap और I cap के बीच में angle कितना है? Zero. Zero. The angle होता है. Cos 0 1 है. Along x-axis. So we can write cos 0 is equal to nothing but one. So we can write one into one. तो आंसर क्या मिलेगा वन मिलेगा ना तो मैं बात या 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 ए वेक्टर डॉट बी वेक्टर इज इक्वल टू ए इनटू बी इनटू कॉस थीटा वेयर ए इज अ मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर बी इज अ मैग्नीट्यूड ऑफ बी वेक्टर एंड थीटा इज एंगल बिटवीन ए वेक्टर एंड बी वेक्टर ऐसा हम लोग को इफ आवर एम इज टू फाइंड आउट ए वेक्टर डॉट सॉरी आई वेक्टर डॉट आई कैप डॉट आई कैप तो आई वेक्टर आई कैप का मैग्नीट्यूड वो तो वन है यूनिट वेक्टर है और वन इनटू कॉस ऑफ आई कैप क्या है व्हाट इज आई कैप यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना है वन वो तो लिखा ना आई कैप का मीनिंग क्या है वेक्टर ऑफ मैग्नीट्यूड वन अलोंग एक्स एक्सिस तो वन इंटू इधर ए वेक्टर नहीं लिखना है ए का मैग्नीट्यूड लिखना है तो वन इंटू कॉस जीरो कॉस जीरो क्या होता है वन होता है तो क्या हो गया वन इंटू वन तो आई डॉट आई का वैल्यू क्या आएगा वन आएगा समझा तो कैन वी टेक आई कैप एंड जे कैप
या वी कैन टेक एनीथिंग. तो अभी देखो अगर हमने जे कैप डॉट जे कैप कर तो बोलो क्या मिलेगा आंसर. One. J cap one. One मिलेगा. ये भी क्या होगा one into one into cos zero one. Yeah. Like that if you are going for K cap one. क्या मिलेगा आंसर. One. One. Okay. Now suppose if I am going for I cap dot J cap. तो क्या मिलेगा आंसर. K cap. One. I cap dot J cap. क्या मिलेगा आंसर. One. K cap. One. One. बेटा I cap का मैग्नीट्यूड कितना है. जीरो. प्लस जीरो मिलेगा. जे जीरो. जे का कितना है वन. या इनटू I और J में एंगल कितना है. जीरो. अरे I मतलब किधर है. 90 डिग्री. I cap मतलब x एक्सिस का डायरेक्शन में है. Y cap मतलब J एक्सिस J मतलब Y का डायरेक्शन में है. इसका बीच में एंगल कितना है. 90 डिग्री है ना. तो I डॉट जे मतलब क्या होगा. कॉस ऑफ 90. कॉस 90 कितना होता है. जीरो. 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 तो आंसर क्या आएगा. जीरो. समझ में आया बात. तो इफ यू आर गोइंग फॉर लेट्स से जे वेक्टर डॉट के वेक्टर व्हाट इज आंसर. जीरो. जे का जीरो. जीरो सर. तो इधर भी एंगल क्या है. 90 है तो जीरो. सेम एज लाइक दैट यू कैन राइट this k cap dot I cap. क्या मिलेगा आंसर. जीरो. जीरो. Got it. So just remember this. You can write down I cap dot I cap is equal to j cap dot j cap is equal to k dot k cap dot k cap is equal to one and I cap dot j cap is equal to j cap dot k cap is equal to k cap dot I cap is equal to zero. Got it? Sir, what is I cap dot j cap dot k cap? इसका कुछ meaning नहीं है. I cap dot j cap करेगा तो वो स्केलर हो जाएगा. स्केलर को दूसरा वेक्टर के साथ डॉट प्रोडक्ट नहीं कर सकता ना. डॉट प्रोडक्ट इज बिटवीन टू वेक्टर्स. सर I cap dot j cap स्केलर है. हम लोग स्केलर प्रोडक्ट को डॉट प्रोडक्ट बोलता है. ठीक है. तो अगर आपको I cap dot j cap अगर k cap करना है तो पहले I dot J तो करना पड़ेगा. Yes. I dot J करेगा तो उसका रिजल्ट आपको एक स्केलर मिलेगा. Hmm. और एक स्केलर क्वांटिटी को दूसरा एक वेक्टर के साथ डॉट प्रोडक्ट नहीं कर सकता है. डॉट प्रोडक्ट इज बिटवीन टू वेक्टर क्वांटिटीज. समझा. ओके. अभी हम देखते हैं व्हाट अबाउट द वेरिएशन ऑफ दिस A dot B विद रिस्पेक्ट टू द वैल्यू ऑफ एंगल बिटवीन द वेक्टर्स. That means, like A vector dot B vector को हमने लिखा है, this is equal to AB cos theta. Now, if I am just considering a condition, if theta is equal to zero, तो बोलो, what is the value of A dot B? One. Sir, it will be AB only. Sir, AB. One. Sir, AB. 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 A into B into cos zero is one. So AB. If theta is equal to 90 degree, toh bolo, what is the value of A dot B? Zero. Zero it will be. Zero. Because cos 90 is zero. Toh yaad rakhna hai, when two vectors are perpendicular, always their dot product is equal to zero. When two vectors perpendicular hai, toh dot product hamesha zero hi aayega. Toh koi bhi question mein agar aisa poochha hai, this vector is perpendicular to this vector. Toh hum log kya karega? Usko dot product ko zero ke saath equate karega. Okay? So when two vectors are perpendicular, their dot product is equal to zero. Now, if I'm just considering if theta is equal to 180 degree, so A dot B ka value kya aega? Minus A into B. Because cos 180 kya hota hai? Minus 1 hota hai. Minus okay? 1. Yeah, around this one.
okay? Answer. Yeah. We can go for next one. अभी देखो अगर x अब i cap j cap k cap में दिया है तो उसका dot product हम लोग कैसे करेगा ठीक है तो let's say if a vector let's say a vector is represented as x i cap plus y j cap plus z k cap and b vector is represented as let's say x1 y1 z1 and b vector is represented as let's say x2 i plus y2 j cap plus z2 k cap plus z2 k cap and our aim is to find out this a vector dot b vector humko karna a vector dot b vector So this is equal to log kya karega x1 i cap plus y1 j cap plus z1 k cap dot x2 i cap plus y2 j cap plus z2 k cap ye karna so here first what we'll do is first we'll go for this x1 i cap dot x2 i cap to kya milega answer X1 I cap dot X2 I cap. X1 into X2 I cap. X1 X2 I cap. Yeah, ये हो गया X1 X2 into I dot I. I dot I cap one हो गया. तो I cap नहीं आएगा. X1 हो जाएगा. X2 into I dot I. I dot I क्या होता है? One हो गया. तो scalar product है. उसमें scalar आएगा. Vector नहीं आएगा. Okay? तो X1 I cap dot X2 I cap. क्या आएगा answer? X1 X2. समय में बात यस सर x1 into x2 into cos 0 दैट इज x1 x2 सेम एज लाइक दैट अगर हम लोग y1 j सॉरी x1 i कैप डॉट y2 j कैप कर रहे तो क्या मिलेगा आंसर y1 y2 y1 नहीं 0 0 x1 y 0 मिलेगा 0 मिलेगा बिकॉज़ x1 x1 y2 into cos 90 हो जाएगा ना एक में आई है और एक में जे है आई जे ना क्या मिलेगा जीरो होता है सेम अस लाइक अगर मैंने x1 i cap dot z2 k cap कर रहा है तो क्या मिलेगा जीरो x1 x2 y1 y2 z1 z2 हो जाएगा ना या समझा तो अभी नेक्स्ट हमने y1 में करेगा तो y1 x2 तो कैंसिल हो जाएगा बट y1 y2 में मिलेगा ऐसा z1 z2 भी मिलेगा सो वी कैन राइट k cap इज आल्सो जीरो तो वी कैन राइट फाइनल आंसर क्या मिलेगा x1 x2 प्लस y1 y2 प्लस z1 z2 मिलेगा ये समझ में आया सर k कैप जीरो एक्सप्लेन इट अगेन सर सर या या एक मिनट So what is the value of k cap? Beta, I cap means a vector of magnitude 1 along x-axis. So na? So I cap ka value kitna hai? 1 along x-axis. J cap is a vector of magnitude 1 along y-axis. Uska magnitude 1 hai, direction y pe hai. K cap is a vector of magnitude 1 along z axis. तो इसका magnitude 1 है z axis पे है. तो कुछ doubt है? But the angle will be different, right? Like x and j are 90 degree and x and k are like 120. X and k angles will be different from x and j, right? या एक्स वाई एक्स और वाई के बीच में एंगल कितना है 90 एक्स एक्सिस 90 एक्स एक्स और जेड एक्स के बीच में एंगल कितना है 90 एक्स एक्सिस और जेड एक्स के बीच में एंगल कितना है 120 120 90 90 डिग्री
इसलिए आपको कंफ्यूजन आ रहा है, आपको एक्स वाई जेड क्या है आप मतलब आपको समझ में नहीं आया एक्स वाई जेड क्या है, तो ये हमारा x एक्सिस होता है समझा, दिस इज x एक्सिस देख रहा yes, sir. ये जो ऊपर की तरफ से ये y एक्सिस होता है, तो ये दोनों के बीच में एंगल क्या होता है, ये दोनों के बीच में एंगल 90 डिग्री होता है ना, तो सेम एज लाइक दैट z एक्सिस है तो ये दोनों का परपेंडिकुलर रहता है ऐसा रहता है जिसे समथिंग बट आर z एक्सिस. अच्छा अच्छा अंडरस्टूड. हाँ समझा. हाँ तो x और y के बीच में जो एंगल है मतलब ये अगर आप x एक्सिस कंसीडर कर रहे हैं और ये y एक्सिस कंसीडर कर रहे हैं लाइक दिस, तो इसके बीच में एंगल क्या हो गया 90 डिग्री हो गया, और हमारा जो z एक्सिस है वो ऐसा है 90. ओके तो 90 x और y का बीच में भी 90 है और x और z का बीच में भी 90 है, y और z का बीच में भी 90 है, समझा? सो x1 i cap plus y1 j cap plus z1 k cap करना है, उसका डॉट प्रोडक्ट करना है किसके साथ, x2 i cap plus y2 j cap plus z2 k cap के साथ. तो वी कैन राइट फर्स्ट व्हाट विल डू इज विल गो फॉर x1 i cap डॉट x2 i cap. क्या मिलेगा आंसर, a डॉट b क्या होता है, a b sin theta सॉरी a b cos theta, तो x1 x2 into cos of 0, cos 0 क्या होता है 1 होता है, तो विल गेट द आंसर एज x1 x2 लाइक दैट. इफ यू आर गोइंग फॉर x1 i cap डॉट y2 j cap तो ये क्या होगा x1 y2 into x और y के बीच में एंगल है 90 cos 90, cos 90 का आंसर क्या रहेगा 0 रहेगा. सेम एज लाइक x1 i cap डॉट z2 k cap कर रहा है तो भी आंसर क्या मिलेगा 0 मिलेगा. ठीक है, इसका मतलब क्या है, अभी नेक्स्ट हमने y पे करेगा y1 j cap dot z2 x2 i cap तो क्या मिलेगा 0, लेकिन y1 j cap dot y2 j cap करेगा तो y1 y2 मिलेगा. ऐसा करके फाइनल आंसर क्या मिलेगा, फाइनल आंसर विल बी इक्वल टू x1 x2 प्लस y1 y2 प्लस z1 z2. तो अब क्या करना है, जस्ट x का कंपोनेंट एक साथ मल्टीप्लाई करना है, y कंपोनेंट एक साथ मल्टीप्लाई करना है, रिजल्ट कंपोनेंट एक साथ मल्टीप्लाई करना है, उसको ऐड करना, दैट विल गिव द वैल्यू ऑफ a वेक्टर डॉट b वेक्टर. समझ में आ बात? यस सर. यस सर. ऑन दिस वन डाउन, इफ a वेक्टर इज इक्वल टू x1 i कैप प्लस y1 j कैप plus z1 k cap and b vector is equal to x2 i cap plus y2 j cap plus z2 k cap, so we can write a vector dot b vector is equal to x1 x2 i cap plus sorry x1 x2 plus I cap y1 y2 plus z1 z2.
Like that? Yes, sir. Yeah. We can take an example for this. Let's as an example, A vector is given as I cap plus 2 J cap plus 3 K cap. And B vector is given as minus 2 I cap plus 4 J cap plus 2 K cap. And our aim is to find out A vector dot B vector. Find out the answer. 12. Minus 12. तो पहले क्या है x1 x2 करना है x1 का वैल्यू क्या है 1 into minus 2 only x कंपोनेंट बढ़ते हैं तो क्या आएगा minus 2 then 2 into 4 वो तो क्या आएगा 8 plus 3 into 2 that is 6 so we can write the final answer will be equal to plus 12 got it तो जस्ट x कंपोनेंट एक साथ मल्टीप्लाई करना है y कंपोनेंट एक साथ मल्टीप्लाई करना है और z कंपोनेंट एक साथ मल्टीप्लाई करना ओके सर इसका कोई यूनिट नहीं रहेगा क्या Depends. A, अगर आप force और displacement multiply कर रहे हैं तो आपको work मिलेगा तो work का unit डालें मतलब joule डालें okay sir. depends okay, sir. कौन सा इसमें you depends उसका answer क्या है okay sir next one one more thing that we can use it as sir can you show that some again yeah हमने जो x का जो component है उसको एक साथ multiply करना है x one x two one into minus two माइनस टू हो गया देन वाई वन वाई टू टू इंटू फोर एट थ्री इंटू टू वो क्या रहेगा सिक्स समझा ओनली दिस एक्स वन एक्स टू वाई वन वाई टू प्लस जेड वन जेड टू गॉट इट वन मोर यूज ऑफ दिस इज टू फाइंड आउट द एंगल बिटवीन वेक्टर इफ इट इज गिवन इन डॉट प्रोडक्ट सॉरी इफ इट इज गिवन इन आई जे के मतलब एक वेक्टर दिया है मतलब मान लो ए ए वेक्टर दिया है और ए बी वेक्टर दिया आईजेके में दिया है एंड आर एम इज टू फाइंड आउट ये दोनों वेक्टर के बीच में एंगल क्या है देन आल्सो वील वी कैन यूज दिस पर्टिकुलर टेक्निक डॉट प्रोडक्ट को यूज कर सकते हैं दैट इज ए वेक्टर डॉट ए वेक्टर डॉट बी वेक्टर इज इक्वल टू वन मिनट ए वेक्टर डॉट बी वेक्टर is equal to nothing but a b cos theta so we can write this cos theta is equal to nothing but a vector dot b vector divided by magnitude of a and magnitude of b to isme se bhi humne ye jo theta ka value hai wo find out kar sakta hai or you can write this theta is equal to cos inverse of a vector dot b vector divided by a into b sir par wo depend hoga na ki matlab solution matlab options kaise diye ha depend karta hai ki agar directly cos theta ka value aapko 1 by 2 mila hai to theta ka value 60 ho gaya aisa yeah otherwise we'll write cos inverse of whatever maybe the value we got it okay sir Yes, sir. Done, sir. Done, sir. Yeah. So we'll continue next class. Okay. Okay, thank you, sir. Thank you, sir.